little bit, there is a little bit of water inside the engine, so it's taking time. It was taking time to, but this is the level for water. Yeah. हेलो दोस्तों, एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। सो इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू सी कि पेट्रोल और पानी मिक्स होता है फिर क्या होता है एग्जैक्टली। तो मैं एक सिचुएशन के बारे में बात करने वाला हूँ। तो मेरे साथ ही हुआ था ये सिचुएशन। एक्चुअली मैं रोज़ ऑफिस जाता था, लास्ट ईयर रोज़ ऑफिस जाता था। तो मैं बाइक पे जाता था क्योंकि ऑफिस नियर बाई ही था। तो क्या हुआ था कि एक दिन ये बाइक मेरा चालू बंद होने लगा। ये बारिश का मौसम था तो मेरे को क्लिक नहीं हुआ था कि क्या हो गया है करके। तो ये बाइक चालू बंद हो रहा था। तो एक्चुअली सीन हुआ था कि वो बाइक है ना ऑफिस के नीचे पार्क किया था एंड उसके ऊपर ऐसा जोर से पानी गिर रहा था बिकॉज ऑफ हैवी रेन्स। तो अभी भी थोड़ा सिमिलर सिचुएशन हुआ है। अभी बारिश बहुत ज़ोर से आता है एंड आई एम अ बिट रिमाइंडेड अबाउट दैट इवेंट। और ऐसा टॉपिक भी थोड़ा वायरल हो रहा है राइट यूट्यूब पे। सो आई थॉट ऑफ मेकिंग दिस वीडियो फॉर यू गाइस। तो मैं थोड़ा एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ कि क्या हुआ था वो सिचुएशन में कि बाइक चालू बंद कैसा हो रहा था। आई एम गोइंग टू शो यू द एक्चुअल क्लिप्स। तो देखते हैं वीडियो को। सो आपने देखा रहेगा कि कोई जंपा ब्लॉग करके भी चैनल है, जंपा 66। तो उसका भी एक चैनल है राइट। तो उसने भी एक सिमिलर सॉर्ट ऑफ वीडियो डाला था, तो उसकी वजह से भी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो क्या होता है कि मैं मतलब बाइक रिपेयरिंग के लिए लेके जाता हूँ। सो यू कैन सी इन दिस वीडियो क्लिप में बाइक निकालता हूँ, रिपेयरिंग के लिए लेके जाता हूँ उसको, ठीक है। तो ऐसा ही चलता रहता है बाइक एंड आप देख सकते हैं कि चालू बंद हो रहा है। Bike has just started. There is a little bit of water inside the engine, so it's taking time. It was taking time to start, and this problem is because of the water inside the carburetor or engine. So I'll have to take it to the mechanic. पेट्रोल टैंक के अंदर बहुत सारा पानी घुस गया था। तो बाद में चल के हम लोग पेट्रोल का क्या बोलते हैं निकाल लेते हैं बाइक से। और उसके बाद आप देख सकते हैं पेट्रोल का जो लेवल है और पानी का जो लेवल, यू कैन क्लियरली सी कि पेट्रोल और पानी मिक्स किस तरह से हुआ था। There was some water that was filled in the bike. So we have removed the petrol, and here you see the water is below the petrol. I don't know if you can see it clearly, but this is the level for water. Yeah. Water is heavier than petrol, so it is settling in the bottom. So guys, finally I have removed all the water from the engine, and now I'm just testing the bike, you know, somewhat. तो मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो जंपा व्लॉग्स में उसने बताया था कि उसने बताया कि उसने एक्टिवा के अंदर पानी डाला और पेट्रोल भी मिक्स किया, लेकिन तो भी उसका बाइक चल रहा है। तो मेरे ख्याल से ये सपोज इसका सिलेंडर है, सपोज उसका ये पेट्रोल टैंक है राइट। तो क्या यूजुअली क्या होता है हर बाइक में कि पेट्रोल का जो आउटलेट है जहाँ से पेट्रोल निकलता है सो थोड़ा हायर लेवल पे रहता है, तो पानी का लेवल नीचे जाता रहेगा, तो उसकी वजह से उसका बाइक चलता रहेगा मेरे ख्याल से। तो आपको जो भी लगता है उसके बारे में ज़रूर कमेंट कीजिए, ठीक है। एक्चुअली सीन है कि पब्लिक कोई जन बोल रहे थे कि वो क्लिकबेट किया है करके, लेकिन ऐसा भी हो सकता था ये मैंने जो एक्सप्लेनेशन दिया। तो देखिए मेरा छोटा सा व्लॉग है लास्ट ईयर का, उसमें इतना मतलब टाइटल थंबनेल में नहीं दिखा है कि पानी और पेट्रोल मिक्स हुआ था, बट आई एम रीयूजिंग दो सेम क्लिप्स।
मैं ऐसा सोच रहा था कि मेरे खुद की एक करिश्मा में डाल दूँ, लेकिन फिर मैं बोला कि रिपेयरिंग करने के लिए बहुत हेडेक रहेगा, तो इसके लिए मैंने किया नहीं। तो बेसिकली यही होता है कि बाइक चालू बंद होता रहता है और कुछ नहीं। ऐसा आप आपके बाइक के साथ ना करें, थोड़ा अवॉइड कीजिए। अगर पानी गिर रहा है तो वो जगह पे बिल्कुल बाइक मत रखो, ठीक है। तो दोस्तों यही बताने का था वीडियो के अंदर कि क्या हुआ था एग्जैक्टली मेरे साथ जब भी पानी और पेट्रोल मिक्स हुआ। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि बाइक चालू और बंद हो रहा था। तो इफ़ यू लाइक दिस वीडियो गिव इट अ थम्स अप। आपको जो भी लगता है इसके बारे में ज़रूर कमेंट्स में डाल दीजिए आपका कमेंट्स। सो स्टे ट्यून्ड फॉर मोर वीडियोस, बहुत सारा वीडियोस अपलोड होएंगे मेरे चैनल में। सो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग। टू लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स, ठीक है। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, पीस आउट।